सिंह मैं खुशामदीद आप देख रहे हैं खानपुर चैनल कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी आपके साथ स्कॉलरशिप जो मेरिट बेस है और नए स्टूडेंट्स के लिए तो उस वीडियो के ऊपर काफी सारे कमेंट्स आए हाँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ तो मैंने सोचा चले उन कमेंट्स को अलग अलग जवाब देने की बजाय आंसर करने की बजाय एक ही बार वीडियो मैं आपको शेयर कर देता हूँ तो तफी से तफील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें वीडियो आप तक सारी पहुंचती रहेंगी यहाँ पे हमारे चैनल के ऊपर एक वीडियो है स्कॉलरशिप जो कल मैंने आपके साथ शेयर की थी अब उसके अगर नीचे जाए तो बहुत सारे कमेंट्स हैं यानी फिफ्टी नाइन के करीब कमेंट्स हैं और हर किसी ने यही कहा कि मेरे इतने नंबर थे तो मुझे क्यों स्कॉलरशिप नहीं मिली आ, एक आधे का रिप्लाई तो किया है लेकिन चूंकि ये सवाल ऐसा है कि चांद लफ्जों में तो इसका जवाब दिया नहीं जा सकता तो चले मैंने सोचा है कि आ, वीडियो के में बता दूं आपको तो जो नोटिफिकेशन आया हुआ है ना अगर आप गौर से देखें तो इस बार जो फाल 2024 में एडमिशन हुए वो तकरीबन कोई अठतालीस हजार के करीब एडमिशन हुआ है उसमें फर्ज करें अगर किसी ने एसोसिएट डिग्री इन अकाउंटिंग एंड फाइनेंस में लिया हो एडमिशन तो कितने होंगे अगर आप डिवाइड करें टोटल कोई जो डिग्रीज हैं वो वी यू के पास वो बाईस तेईस के करीब बी प्रोग्राम है इसी तरह बीस इक्कीस के करीब जो है वो बी एस ए डी पी प्रोग्राम है फिर बी एड है एम एस है तो अब यहाँ पे उन्होंने हर डिग्री में से सिर्फ पांच जो है वो मिनिमम पाँच हैं दो भी हैं और मैक्सिमम जो है वो दस लोगों को जो है वो लिया हुआ है तो अंदाजा करें कि एक ही कैटेगरी में एक ही डिग्री के लिए कितने लोगों ने अप्लाई किया होगा फर्ज करें जी डिग्री है हम जो कॉमन कॉमर्स एक डिग्री है उसको ले, ले लेते हैं बी एस कंप्यूटर साइंस यहाँ बी एस कंप्यूटर साइंस लोग ज्यादा करते हैं उसमें से एक ले लेते हैं बी एस कंप्यूटर साइंस में अगर चार हजार लोगों ने एडमिशन लिया होगा तो कितने ऐसे लोग होंगे जिनके नंबर जो हैं वो ऐसी कैटेगरी में फाल कर रहे होंगे जो यूनिवर्सिटी ने नीचे इसी इसी डिटेल के नीचे दी हुई है तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि सारे के सारे ही उस 4000 लोगों में 500 लोग ऐसे होंगे या 400 होंगे जिनके नंबर अच्छे हैं क्योंकि इंटर में बहुत सारे अच्छे नंबर आते हैं ऐसे ऐसे नंबर भी मैंने देखे हैं कि वो 1100 में से चंद नंबर ही कम होते हैं यानी 1090 95 तक मैंने नंबर देखे हैं अब जरा आ जाएं नीचे अब ये कैटेगरी है अगर आपने या जिन्होंने भी देखी होगी कि ये कैटेगरी है सो परसेंट तक है तो इतनी उसको मिल सकती है 71 से 79 तक नंबर हैं तो आप अंदाजा कर लेंगे अस्सी परसेंट से लेकर सौ परसेंट तक कितने लोग होंगे जिनके नंबर होंगे कमेंट्स में कुछ लोगों ने कहा मेरे अस्सी परसेंट है मेरे इतने हैं इसका मतलब ये हरगज नहीं है कि आप उस कैटेगरी में फाल कर रहे हैं आपका नंबर अस्सी से सौ के दरमियान है तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी अब असल यह है कि 10 लोगों को तो सौ लोग, लोग, लोग ऐसे होंगे चार हजार में जिनके अस्सी से लेकर सौ परसेंट तक नंबर हैं अब सौ में से सौ को तो नहीं मिलनी उसमें से जो टॉप है टॉप के ऊपर हैं चार पांच लोग उनको मिल जाएगी और बाकी को फिफ्टी परसेंट में मिल जाएगी तो इसलिए ये चीजें जो मैंने आपके साथ क्लियर की हो सकता है कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ आपके समझ में चीजें आ जाए तो इसका हरगज मतलब नहीं है कि आप उसमें आपके नंबर इतने आ रहे हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिले इसी तरह बीएड की के कैटेगरी जो मैंने आपको यहाँ पे ऊपर दिखाई थी बीएड में जो उसके बाद सबसे ज्यादा एडमिशन होते हैं बीएड में और मेरा ख्याल है कि इस दफा कोई पांच हजार से प्लस एडमिशन जो है वो बीएड में ही है और बीएड एड में हम देखें तो कितने लोगों को स्कॉलरशिप मिली है सिर्फ दस लोगों को पाँच हजार लोगों का एडमिशन हुआ है उसमें से दस लोग ऐसे हैं जो मेरिट में आ रहे हैं तो अब उसमें से तीन लोगों की जो है वो हंड्रेड परसेंट है बाकियों की पचास परसेंट परसेंट है पाँच हजार में दस लोग ये कितनी फ्रैक्शन बनती है थोड़ी सी परसेंटेज बनती है ओवरऑल फर्ज करें अः एक स्टूडेंट है उसके जो है वो एक हजार पचास नंबर या साठ नंबर या सत्तर नंबर आ जाते हैं हो सकता है कि अगला स्टूडेंट ऐसे हो एक हजार इकहत्तर वाले को मिल जाए ठीक है तो इस तरह होते एक एक नंबर से आगे पीछे करके वो जो है वो निकालते हैं लोगों को तो इसमें किसी किसी भी किस्म की की कोई कोई ऐसी नहीं होती कि नंबर के अच्छे हो और वो ना मिले बाकी किस्मत की बात है जिसको मिलनी है वो तो मिल के ही रहेगी तो इसीलिए होपफुली ये बात समझ आ गई होगी सबकी कि ये जितने सारे क्वेश्चन थे और जिनके मैं नहीं रिप्लाई कर पाया तो ये चीज समझ आ गई होगी कि भाई सब पूछ रहे हैं सर मेरा नाम नहीं आया क्यों इसी तरह के सवाल हैं यहाँ पे देखें सर स्कॉलरशिप क्यों नहीं मिली कोई ज़्यादा अच्छे नंबर तो नहीं कहे जा सकते पे नंबर हैं जो पर यानी नब्बे से लेकर सौ परसेंट के दरमियान बहुत सारे लोग आ जाते हैं जिनके रिजल्ट कार्ड मैंने पर्सनली देखे हुए हैं तो आप देखें के एक जो नब्बे नंबर होंगे ठीक है ग्यारह में से सिर्फ दस या पंद्रह या बीस नंबर कम वो तो कहाँ पे वो हैं और कहाँ पे साठ सत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट बनते हैं तो ये 60-70-80-85 परसेंट तक 90 परसेंट तक जो नॉर्मल नंबर है इससे भी बहुत सारे लोग आ जाते हैं और यहाँ पे देखें 50 परसेंट असल में स्टूडेंट को सिर्फ मिसकनसेप्शन हुई है कि जो भी इसमें कैटेगरी में आ जाएगा कि ये जो भी जितने भी नंबर होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे तो यहाँ पे ऐसा नहीं है टॉपर्स को देखा जाता है जैसे मैंने आपको अभी पिछले चंद मिनटों में समझा दिया है कि एक एक डिग्री में हजारों हजारों के करीब एडमिशन हैं और उसमें से फिर चार पाँच या दस मैक्सिमम लोगों को उठाया जाता है जिनके टॉप नंबर होते हैं और उनको यह स्कॉलरशिप मिलती है और बाकी रह गई ईमेल के हवाले से जो है स्टूडेंट्स को ईमेल आना शुरू हो गई हैं कितनी कितनी परसेंट मिली है तो जो नीट बेस्ड स्कॉलरशिप है वो भी आप ईमेल लगा लेंगे तो सब भी आपको मिलती रहेगी वी यू की करेक्ट इन्फॉर्मेशन लेने का यही तरीका है वी जो की जो ई है वो आपके मोबाइल में लगी और लैपटॉप में लगी और उसको आप कंटिन्यूसली चेक करते रहें और अपडेट रहें तो बहुत सारी स्कॉलरशिप ऐसी भी आती हैं जो मुख्तलिफ बरून ममालिक से आती हैं और वो फिर ब्राह रास्त जो है वो उसकी ई मेल स्टूडेंट को भेज दी जाती है पर उसमें से बहुत सारे लोग फायदा उठा लेते हैं और बहुत ज्यादा सारे लोग जो हैं वो उससे अनवेयर रह जाते हैं क्योंकि वो वी यू की ई मेल को गोड़ी समझते हैं और उन तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंचती चलें वीडियो यहाँ पे खत्म कर रहे हैं इस सवाल का जवाब मैंने दिया है कि स्कॉलरशिप सबको क्यों नहीं मिलती और फिर भी अगर आपकी तसली नहीं हुई तो फिर यहाँ पे लास्ट में आपको एक ई मेल दिया हुआ है आप यहाँ से इसके ऊपर रब्ता कर सकते हैं ये आपको ऑफिशियली बता सकते हैं मेरा जो मैंने जो सारी बातें बताई हैं ये एक मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू मेरा नॉलेज है अब जरूरी नहीं कि ये आप ये समझें कि मैं वर्चुअल के बिहाफ के ऊपर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ तो मिलते हैं अगली वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप चाहते हैं कि आप तक हर अपडेट्स पहुंचे और टाइम पे पहुँचे अगली वीडियो इसके ऊपर होगी कि ये जो एंडोमेंट फंड आपके अकाउंट्स में आया हुआ है तो इसको फिर पे करना ज़रूरी है या क्या है या किस तरह ही ये मसला है तो चलें इसके ऊपर अगली वीडियो आपके साथ शेयर कर दी जाएगी अब यहाँ पे ख़त्म करते हैं मैं ख्याल रखिएगा अल्लाफ़